अस्सलाम वालेकुम गाइस। इस भाई का वेल्डिंग का काम देखो, क्या कमाल वेल्डिंग। मैं तो पाकिस्तान में कहूँगा कि ये टेक्निक जरूर इस्तेमाल करें। ये देखो क्या कमाल वीडियो बना रहे हैं। इसको बोलते हैं कारीगरी। ये देखो अभी इस पे दोबारा करेगा। सलाम है उसका, क्या कमाल वेल्डिंग। अभी दोबारा भी करेगा इस पे।